यह है शिकारियों का सरदार जिसकी मैं जितनी तारीफ करूं उतनी कम है। यह है पेरेग्रीन फैल्कन बर्ड जो हवा में ही अपने शिकार का काम तमाम कर देता है। चीते के टपली मारकर भाग जाता है जो शिकार करने के लिए हवा में प्रैक्टिस करता है और फिर पेरेग्रीन फैल्कन बर्ड दुनिया का सबसे फास्टेस्ट बर्ड है जिसकी स्पीड 390 किलोमीटर पर आवर होती है जो बुलेट ट्रेन से भी तेज है। इसे आसपास देखकर जानवर भागने लगते हैं क्योंकि उन्हें पता है अभी नहीं भागे तो कभी नहीं भाग पाएंगे। ये बर्ड शिकार करने के लिए सबसे पहले बहुत ऊंचाई पर जाता है और फिर बहुत स्पीड से शिकार की तरफ नीचे आता है और शिकार के पास आते ही